Okay, so let's begin with today's topic. But before that, in the last class, there were certain guidelines given to you for making the book on yourself. Has anyone of you tried doing that work of making a book on my happiness? Anyone who has done the work, please raise your hand, or if you've faced any doubt in it. Okay, please complete it because it's about you. Okay, we begin with the today topic. That's in another topic now. And I'm not telling you the name right now. Let's begin with the game. Okay, so you have to guess here. For instance, I ask you that your father's sister's daughter is your dash. So please raise your hand to answer. Your father's sister's daughter is your dash. Okay, Gracie. Ma'am, cousin. Right, she's your cousin. Very true. Next, your maternal grandmother's daughter's son is your dash. I repeat. Your maternal grandmother's daughter's son is your dash. Akshita? Ma'am, sibling. Yes, your brother, so sibling. Next, your paternal grandfather's daughter is your dash. I repeat, your paternal grandfather's daughter is your dash. Aaron? Ma'am, bua. Yes, it's Bua. Last, your mother's father is your dash. Your mother's father is your dash. Tanishq? Maternal grandmother, who maternal grandfather. Yeah, so maternal grandfather happens to be your Nanaji, right? Okay. So in this game, what do you think is my focus? मेरा focus किस चीज पर था? हम ये game किस focus पे खेल रहे थे? Can anyone answer that? What were we focusing on while we were playing this game? रितिका? मैम हमारा उस क्वेश्चन पे फोकस था। अच्छा क्वेश्चन पे नो द गेम आई एम सेइंग द गेम जो हम ये गेम खेल रहे थे ना मेटर्नल ग्रैंडफादर्स डॉटर इज योर डैश तो हम किस चीज कर रहे हैं ये सब कौन है आपके मेटर्नल ग्रैंडफादर डॉटर सिबलिंग हु ऑल आर दे फैमिली मेंबर्स ओके सो फैमिली मेंबर्स सो कैन आई पुट इट एज रिलेशंस राइट वी हैव रिलेशंस विद आवर फैमिली मेंबर्स सो It's about relationships. So we were playing the relationship game. Okay. Now, anyone who would like to give it a try, who's going to play and we all guess that relation? Anyone who wants to try and ask others? Akshita, do you want to try? Okay, please go ahead. Your maternal grandmother's son. Okay, maternal grandmother's son. Please type your answer in the chat, people who want to answer it quickly. Akshita has just said your maternal grandmother's son is your dash. So please type your answer in the chat. मैंने तो बोला है मैंने Can I please see your answers coming in the chat?
Okay, raise your hand instead if you want to answer. Who wants to answer, please raise your hand. Okay, Tanish says mama. Is that the answer? Yes, ma'am. All right. Tanish, your answer is correct, dear. Anyone else who wants to try this relation game? Gracie, are you willing to try? Yes, ma'am. Okay, please go ahead. Ma'am, grandfather's cousin. Okay, your grandfather's cousin is your dash. So please write it here. Your grandfather's cousin is your dash. Please type your answer in the chat. Grandfather's cousin is your dash. Okay, Tanish says Dada or Nana. Is that the answer, Gracie, we are looking for? Akshita says grandfather. Okay. Yes, ma'am. Okay, right. Anyone else who wants to try? Okay, Ritika. Right. Very true. Yes, Aryan, it's Dada only. Dada or Nana, one of them. Okay, fine. So in this relation game, we have seen that relations we have with people around us, right? Now, do you think we should have strong relations with these, with the people around us? Is it important for us to have strong relations? If yes, give me a thumbs up. If no, give me a thumbs down. Kya hamara sab logo ke saath ek strong relation hona chahiye ya nahin? Okay, Aryan says yes. It's a thumbs up. What about others? Tanish gives a thumbs up. Ritika gives a thumbs up. Okay. Akshat gives a thumbs up. Right. Sanvi gives a thumbs up. Okay. Now the question is why? Kyun hamara relation strong hona chahiye? Think of the reason. Hum sab jante hain ki hamara jo relation hai, bond hai, wo strong hona chahiye hamare sab relatives ke saath, sab family members ke saath. But kyun hona chahiye? What's the reason for it? Akshita? Ma'am, this is ma'am fights now. Okay, so as to eliminate fights, all right. Anyone else who wants to try? Right, Aryan, Nana ki daughters ke do rishte hoenge. Definitely one can be your mother and one can be your masi. Okay, Mohammad Hussain. Good, you had that divergence. Sorry? Ma'am, taki hamare bich mein pyar rahe. Okay, so that we have love within all of us. All right, what else? And somewhere, do you think if your relations are strong enough, then we are always there for each other, to support us, to help us, to understand each other, right? So for that, we need to have strong relations. Now to have strong relations, we need to have a strong foundation, right? Ab jaise aap koi building banate ho, koi nayi building khadi karte ho, to usme pehle foundation lay karte ho ya seedha upar chhat laga dete ho? हम पहले फाउंडेशन लगाते हैं ना, बेस को स्ट्रॉन्ग करते हैं, पिलर्स लगाते हैं, उसके बाद बिल्डिंग को खड़ा करते हैं. तो हमारे रिलेशंस भी ऐसे हैं. उसके लिए भी ना स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन चाहिए हमें. जब वो स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन है, उसके बाद अगर हम उस पर रिलेशन बिल्ड करें, इट्स गोइंग टू एड ऑन, इट्स गोइंग टू मेक इट मोर स्ट्रॉन्गर. सो व्हाट डू यू थिंक आर दोस थ्री पिलर्स दैट मेक द फाउंडेशन ऑफ एनी रिलेशन?
किसी भी रिलेशनशिप में आपके अकॉर्डिंग फाउंडेशन या थ्री पिलर्स क्या होंगे? एनीवन हु वुड लाइक टू गेस? आई हैव सो मेनी पीपल बट आई हार्डली सी पीपल आंसरिंग. कैन आई एक्सपेक्ट अदर्स ऑल्सो टू आंसर? यस कियान, प्लीज अनम्यूट. Can please unmute yourself. Okay, Disha, please unmute. Yes, ma'am. Guess करो बेटा किसी भी relationship के लिए ना strong pillars कौन से चाहिए हमें अपने relation को strong बनाने के लिए कौन से foundational pillars होते हैं? Can you guess any pillar? गैस करो. गैसेस कभी गलत नहीं होते, विच इज वाई इट्स अ गैस. पिलर्स ऑफ फाउंडेशन हियर, जैसे हम बिल्डिंग के लिए आर्यन फाउंडेशन ले करते हैं, बेस बनाकर पिलर्स को खड़ा करते हैं, ऐसे ही रिलेशनशिप में हम पिलर्स बोलते हैं. पिलर्स ऑफ रिलेशन, जो रिलेशन का बेस है, जो उन्हें स्ट्रॉन्ग बनाता है. Okay, I'll give a situation here. Guess it. Suppose your friend got a new pair of shoes. ठीक है, आपको friend ना एक new shoes लाता है अपने लिए या लाती है अपने लिए और आपको दिखाती है. आपको वो shoes अच्छे नहीं लगते, आप क्या करोगे? What will you do? Please raise your hand to answer this. मैम, हम उसे बोलेंगे कि ये shoes मुझे अच्छे नहीं है लगे. राइट, तो आपने उसको सच बोला या झूठ बोला दिशा? मैम सच. सच, तो जब हमने सच बोला तो हमने यहाँ पर ऑनेस्टी पोर्ट्रे किया. यस मैम. राइट, सो दैट्स द फर्स्ट पिलर. हर रिलेशन सच्चाई पे होना चाहिए बेस. देयर शुड बी ऑनेस्टी इन इट, कि अगर आपको कोई चीज अच्छी नहीं लग रही आप बोल सको. सो एनी रिलेशन वेयर यू कैन ऑनेस्टली स्पीक योर हार्ट आउट, That's the strong relation. तो इसलिए relationship को बनाने के लिए सबसे पहला foundation जो होता है वो होता है honesty, सच्चाई उसमें. Okay? Now let's go to the second situation. Let's say आपका आपके ना एक classmate से argument होता है और आपका best friend है या best friend it can be a girl or a boy whosoever, वो वहीं पे खड़ा है या खड़ी है और वो सारी बात सुनती है आपकी भी और आपके classmate के भी और वो कहती है कि मिस्टेक आपकी है आपके क्लासमेट की नहीं. तो अब आप अपने बेस्ट फ्रेंड की बात मानोगे नहीं मानोगे, कैसा समझोगे अगर वो कहेगा कि आप रॉन्ग हो और आपका क्लासमेट ठीक है? हाउ विल यू रिएक्ट इन दैट सिचुएशन? व्हाट विल यू डू? समर्थ, प्लीज अनम्यूट एंड आंसर. यस मैम. Yes, Amit. What will you do if your friend says you are wrong and the classmate is right? Ma'am. आप उसकी बात पे विश्वास कर लोगे? या फाइट करोगे? मैम, हम उस पर विश्वास नहीं करेंगे. क्यों? मैम, क्योंकि उसने गलत करा है. क्या गलत करा? पहले मैम, मैम प्लीज रिपीट क्वेश्चन. ओके, द क्वेश्चन इज कि आपकी आपके क्लासमेट से ना आर्ग्यूमेंट हो जाता है किसी बात पे, तो आपका बेस्ट फ्रेंड वहीं पे है और वो सुन रहा है, उसने आपकी बात भी सुनी और आपके क्लासमेट की भी बात सुनी और फिर उसने कहा कि आप गलत हो, आपका क्लासमेट की कोई मिस्टेक नहीं थी. तो फिर अब आप क्या करोगे? आप अपने फ्रेंड को ट्रस्ट करोगे, मानोगे या नहीं मानोगे उसकी बात और उससे फाइट करोगे? मैं ट्रस्ट करूंगा. Right, so you'll trust. So this is the second pillar of our relation. Trust, विश्वास. कि आप कितना विश्वास करते हो किसी पर, that's again the second pillar. अगर आप विश्वास ही नहीं करते तो वो relation है ही नहीं. So first pillar is honesty.
Second pillar is trust. Now let's look at the third pillar. The third pillar is, let's say it's your birthday, or birthday आपको 6 o'clock है evening में आप celebrate कर रहे हो, और 5 o'clock के around आपको आपकी best friend का call आता है कि वो नहीं आ पाएगी या वो नहीं आ पाएगा because there is some problem that has come उनके घर पे, ठीक है? So what will you do now? मोहम्मद शोहेब, please answer. मैम, मैं उससे बोल दूंगा कोई बात नहीं, हम बाद में कर ले, बाद में हो जाएगा. Okay. So will you show understanding here? मैम, yes. को समझोगे, right? Yes, ma'am. So the third pillar is understanding. तो किसी भी रिलेशन को अगर हमें स्ट्रॉन्ग बनाना है तो उसमें ऑनेस्टी होनी चाहिए, उसमें ट्रस्ट होना चाहिए और उसमें अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए. सो दीज आर द थ्री पिलर्स ऑफ आवर स्ट्रॉन्ग रिलेशन. ओके, नाउ द क्वेश्चन इज कि रिलेशन में टेंशन कैसे आ जाता है. पिलर्स तो हमें समझ आ गए, पर टेंशन कैसे आ गया रिलेशन में? तब भी हम देखते हैं लड़ाई हो गई, आर्ग्यूमेंट हो गए, मिसअंडरस्टैंडिंग आई, क्या रीजन हो सकता है? व्हाट कुड बी द रीजन? रिलेशन में टेंशन क्यों आ जाती है या कॉन्फ्लिक्ट क्यों आ जाता है? एनीवन वुड लाइक टू गेस? ओके, आई गॉट एन आंसर इन द चैट. आरिन सेज जब गलत फहमी होती है, राइट, जब मिसअंडरस्टैंडिंग होती है, और मिसअंडरस्टैंडिंग होती है जब हम एक दूसरे की बात को समझते नहीं है. ओके, एंड अनदर रीजन कुड ऑल्सो बी ईगो, जब हम सोचते हैं मैं ही ठीक हूँ, दूसरा तो गलत ही है, डेफिनेटली तब भी आती है. एंड एनी अदर थिंग, और कब कॉन्फ्लिक्ट आता है किसी रिलेशन में? एनी वन वुड लाइक टू गेस? अक्षर, please unmute and answer. I'll just send you the prompt, Akshat. He's left. Okay, Arpita, please answer. Arpita, please unmute yourself. Arpita 5A. Please unmute yourself. Can you please stop what's happening in the background right now? Ma'am, yes. आपके पीछे जो आवाज है आप उससे थोड़ा डाइवर्ट हो सकते हैं प्लीज, थोड़ा सा कहीं और बैठ सकते हैं. मैं यहाँ पर दो लाइन में लगाता हूँ. मैम, ये हमारा भैया ना वीडियो देख रहा है, तो वो मेरे ऊपर कूद के, मतलब प्लीज आस्क हिम टू म्यूट बिकॉज़ वी आर टॉकिंग. And classes ask him right now. I want you to answer. Okay, Samat. Ma'am, जब एक दूसरे के thought match नहीं होते. Right, when our thoughts don't match. And what could be the reason for our thoughts not matching? सोचो, सब सोचो, इट्स नॉट ओनली फॉर समथ, इट्स फॉर ऑल ऑफ अस. क्या रीजन होगा हमारे थॉट्स जब मैच नहीं होते? प्रितिका, मैम, कोई कहता है कि वो सही है और कोई कहता है कि वो सही है, लेकिन जब लड़ाई होती है दोनों ही तो दोनों ही आगे. दोनों ही गलत होते हैं. राइट, दोनों ही गलत हो सकते हैं या दोनों ही सही भी हो सकते हैं, क्योंकि हमारी लड़ाई दो रीजन से है. एक तो ईगो, जब हम बात समझना नहीं चाहते, और दूसरा क्योंकि हमारा नजरिया अलग है, वी हैव अ डिफरेंट पर्सपेक्टिव. ओके, नाउ लेट्स से आई हैव अ पेंसिल इन माय हैंड. ओके, आप इसे, हम सब रेड पेंसिल तो देखेंगे, बट कोई इसे देखेगा कि ये उसकी फेवरेट है या नहीं? कोई देखेगा कि ये राइटिंग कितनी जल्दी कर सकते हैं हम इससे या नहीं? कोई सोचेगा कि इसका लेड 0.5 है या 0.7 है, राइट? तो हम इस पेंसिल को
अलग तरीके से देखेंगे बिकॉज हमारा थॉट अलग है इससे. तो सिमिलरली हर चीज में हमारा थॉट अलग है. क्यों? क्योंकि मेरा लाइफ का एक्सपीरियंस आपसे अलग है. तो डेफिनेटली मैं उस चीज को जैसे देखूंगी आप उससे अलग देखोगे. राइट? सो डिफरेंस इन पर्सपेक्टिव. और जब हम ये पर्सपेक्टिव को समझते नहीं है एक दूसरे के तब प्रॉब्लम आता है. राइट? एंड एनीवन एल्स, यू एनीवन एल्स वांट्स टू ऐड ऑन एनीथिंग हियर? अक्षता, यू वांट टू ऐड ऑन समथिंग? कि और क्या रीजन हो सकता है? Okay, no. All right. Fine. So, apart from it, if I have to look at your age, जैसे कि आप सब school students हो, आप में क्यों relation conflicts आते हैं? एक तो blame, इसने किया, उसने किया, वैसे किया, वो किया, blame game खेलते हैं ना हम, तब tension या conflict आता है relation में. या फिर आता है जब कोई आपको tease कर रहा है, कोई आपको criticize कर रहा है, तब आता है कि जब देखो मुझे ऐसे बोलते रहते हो, जब देखो मुझे नीचा ही दिखाते रहते हो. राइट? सो दैट इज द पॉइंट ऑफ कॉन्फ्लिक्ट अगेन हियर. अपार्ट फ्रॉम इट, जब हम किसी की बात को ध्यान से नहीं सुनते, हम ऑलरेडी कुछ और सोच रहे हैं और कोई कुछ बोल रहा है और हम ध्यान ही नहीं दे रहे. सो व्हेन वी आर नॉट इनटू द कॉन्वर्सेशन, दैट कैन ऑल्सो बी द रीजन. राइट? सो दीज आर सर्टन रीजंस दैट लीड्स टू टेंशन और कॉन्फ्लिक्ट इन द रिलेशन. और कॉन्फ्लिक्ट का मीनिंग क्या होता है? जब हम किसी भी चीज पर एक साथ अग्री नहीं करते, रादर डिसअग्री करते हैं. सो कॉन्फ्लिक्ट कब आता है? जब मैं कुछ कह रही हूँ और आप कुछ और कह रहे हो. ओके? सो दैट लीड्स टू द डिसएग्रीमेंट, दैट्स द कॉन्फ्लिक्ट. ओके? अब क्वेश्चन है कि हमें कॉन्फ्लिक्ट समझ आ गया, हमें ये समझ आ गया कि कॉन्फ्लिक्ट आने के या टेंशन आने के रीजंस क्या है. अब आपको क्या लगता है कि हम इन रीजंस को कैसे सॉल्व कर सकते हैं कि हमारे में कॉन्फ्लिक्ट ना आए? क्या कर सकते हैं हम टू रिजॉल्व द कॉन्फ्लिक्ट? क्या क्या मेजर्स हम ले सकते हैं या क्या क्या तरीके अपना सकते हैं? एनीवन? सबसे पहला आपने कहा था द क्वेश्चन इज कि कैसे हम इन टेंशन्स को या कॉन्फ्लिक्ट्स को अवॉइड कर सकते हैं कि बात बहुत ज्यादा तक ना बढ़े. सो व्हाट कैन वी डू अबाउट इट? सानवी, प्लीज अनम्यूट. मैम, यस. कैन यू डू डियर टू रिजॉल्व द मैम? हाँ जी मैम, कैन यू रिपीट द क्वेश्चन? इज आप कैसे फाइट को स्टॉप कर सकते हो या टेंशन को रिलेशन में आने से स्टॉप कर सकते हो? क्या कर सकते हो आप? मैम, हम दोनों की बात को ध्यान से सुन के, मैम समझ के उसका आंसर ढूंढ सकते हैं. राइट? तो हम दोनों एक दूसरे की बात सुनकर, डेफिनेटली बात को समझकर, दैट्स अ ब्यूटीफुल पॉइंट दैट यू हैव सेड, एंड देन यू कैन अंडरस्टैंड ईच अदर एंड फाइंड सॉल्यूशन. Yes, Sanvi, that's the appropriate thing. Even Aryan has written in the chat, एक दूसरे की बात को समझ कर. Yes, अगर हम कोशिश करें दूसरे के perspective को समझने की, we can solve it. Gracie? Yes, ma'am, same answer. See, ma'am, हम पहले दूसरों की बात को सुनेंगे and ma'am फिर उसका solution निकालेंगे and ma'am अगर वो गलत होगा तो फिर ma'am हम उसे समझाएंगे थोड़ा. Right. उससे भी पहले यू सेड वन नाइस पॉइंट, दैट वाज लिसनिंग, पहले सुनकर. तो जब हम लिसनिंग की बात करते हैं ना, तो इसका मतलब कि हम सिर्फ सुन रहे हैं, तब हमारा दिमाग कहीं और नहीं है, हम कंप्लीटली द पर्सन हु इज टॉकिंग, हम उसकी कॉन्वर्सेशन को सुन रहे हैं. राइट? यस, दैट कैन बी डन. सो वेरी ट्रू. अगर आप देखो कि रीजंस क्या थे, मिसअंडरस्टैंडिंग्स क्या थी, अगर आप उन पे वर्क करो, एक दूसरे की बात को समझने की कोशिश करो, इंस्टेड ऑफ शोइंग कि मैं सही हूं या आप गलत हो, ये दिखाने, ब्लेम गेम खेलने की बजाय, अगर हम एक दूसरे की बात को सुने, समझें और फिर सोल्यूशन निकालें, डेफिनेटली वील कम इन टू अ बेटर पोजिशन इन दैट सिनेरियो. राइट? नाउ व्हाट वील डू इज we'll become little mature people here
एंड आई गिव यू सर्टेन सिचुएशंस जो कॉन्फ्लिक्टिंग सिचुएशंस हैं, ठीक है। अब आपने थ्री पिलर्स याद रखने हैं रिलेशन के, ऑनेस्टी, ट्रस्ट, अंडरस्टैंडिंग, एंड यू हैव टू मेक द स्ट्रॉन्ग बॉन्ड। इसको माइंड में रखते हुए आप सोचो कि अगर ये प्रॉब्लम सिचुएशन आती है या ये कॉन्फ्लिक्टिंग सिचुएशन आपकी लाइफ में आती है तो आप कैसे हैंडल करोगे, क्योंकि आपका फोकस है रिलेशन को और स्ट्रॉन्ग करना, ना कि ब्रेक करना। ओके, आर यू ऑल रेडी फॉर द चैलेंज? शो मी थम्स अप इफ यू ऑल आर रेडी। ओके, शोएब हैज गिवन मी अ थम्स अप, राइट? Tanishq has given me a thumbs up. Gracie, Disha, okay. Samarth, nice. Right. So, I'll share the situation with you. The first situation is, let's say aapka ek small fight ya argument ho jata hai apne friend se ya family member se ya sibling se, tab aap kya karoge? It's a small argument that you're facing. What will you do? Aap kya karoge? I want others also to answer. Disha, please unmute and answer. You have a sister or a brother, Disha? Ma'am, sister and brother. अच्छा, both ही हैं। चलो हम one से fight करते हैं, ठीक है? आपका one से थोड़ा सा ना argument हो गया। किससे करना है? Sister से या brother से? Ma'am, sister. चलो सिस्टर से कर लेते हैं। आर्ग्यूमेंट हो गया, क्या करोगे? यल करोगे, हिट करोगे? मैम जिस बात पर लड़ाई हुई है उस बात को हम बिना लड़े सुलझाएंगे। ओके, उस बात को अंडरस्टैंड करोगे और सुलझाओगे, राइट? कोई इंसिडेंट है आपका जो आप शेयर करना चाहो, जो आपने ऐसे बात सुलझाई थी फाइट करने के बजाय? यू हैव एनी इंसिडेंट्स टू शेयर? मैम हम तो फाइट ही करते हैं। हम तो फाइट ही करते हैं। See, that's a beautiful and honest answer that you've given. ठीक है, अब आगे से याद रखोगे कि फाइट के अलावा भी रीजन, मतलब तरीका है जो आपने खुद सजेस्ट किया? मैम हमारी सिस्टर भी फाइट करती है हमसे। अच्छा, देखो ब्लेम गेम शुरू हो गया, पहले ही ब्लेम डाल दिया हमने। हाँ, फिर तो फाइट ही होगी। If you will take this out ना कि वो fight करती है, instead sit and understand कि वो क्यों करती है। क्या पता आपको परेशान करती हो कि दीदी है, I mean is she older or you are older? आप बड़े हो या वो बड़ी हैं? वो मुझे कहती है कि तुम उससे इतनी बड़ी नहीं है। अच्छा, तो बस उसको यही होगा, दीदी से attention चाहिए मेरे को और क्या? हाँ, तब वो परेशान करती होगी, उसको मजा आता होगा दीदी को इरिटेट करने में। तो एक काम किया करो, आप भी थोड़ा सा इरिटेट कर दिया करो उसको ना, आप भी उसको थोड़ा सा तंग किया करो, फिर देन यू विल हैव लाफ्टर मोर, है ना? नहीं, क्यों रोएगी? नहीं, हिट वाला मत करो ना, ऐसे वाला करो जिसमें वो भी लाफ करे और आप भी करो, ठीक है? ऐसा वाला कोई मजाक करो फिर। Okay, ma'am. Yeah, because you remind me of my time. You know, I am actually an older sister. I have a younger sister. और मैं परेशान करती थी, वो नहीं करती थी मुझे, तो मैं उससे बहुत परेशान करती थी। But then परेशान ऐसा होता था कि वो भी हंसे मैं भी हंसूं, ऐसा नहीं कि वो रो रही और मैं हंस रही हूँ। We used to laugh together. But I was the naughty child. My sister is not that naughty. I am more naughtier. So that's okay. One of them loves it. तो एंजॉय करो वो साथ में, ठीक है? फिर फाइट चली जाएगी अपने आप। या लेट्स कम टू द नेक्स्ट वन। ओके, लेट्स से दैट योर फ्रेंड हैज कम होम टू स्पेंड एन इवनिंग विद यू, ठीक है? अब आप प्लान करते हो कि आप पेंटिंग करोगे और आप क्रिकेट खेलोगे, बट आपके फ्रेंड को ये दोनों एक्टिविटीज नहीं पसंद है। अब आप कैसे डे स्पेंड करोगे अपने फ्रेंड के साथ जो आपके घर आया या घर आई है? How will you now plan your day? Akshita? Yes, ma'am. Ma'am, हमारी ma'am friend हमारे घर आती है, उसको हमारे games अच्छे नहीं लगते कभी कभार, तो कहती है तो मैं उसके साथ उसको जो game अच्छे लगता है वो खेलती हूँ। ओके, दैट्स नाइस कि आप वो खेलते हो, बट इसमें अगर मैं एक चीज देखूं, अक्षिता अंडरस्टैंडिंग आपकी आई, उसकी तो नहीं आई फिर अंडरस्टैंडिंग?
यस मैम तो स्ट्रॉन्ग दोनों को करना है तो फिर हम क्या कर सकते हैं कि दोनों तरफ से पिलर स्ट्रॉन्ग हो मैम हम उसको कहते हैं वो वन आर आती है तो हाफा मैं कहती हूँ हाफा तेरा गेम खेलेंगे हाफा मेरा गेम खेलेंगे वाओ दैट्स अमेजिंग थिंग देन बिकॉज़ इससे क्या है उसकी भी अंडरस्टैंडिंग आ रही है अपने भी अंडरस्टैंडिंग आ रही है और टॉलरेंस आ रही है हम एक दूसरे को समझ भी रहे हैं साथ में राइट सो डेफिनेटली यस ग्रेट ओके नाउ नेक्स्ट सिनेरियो आपकी आपका बेस्ट फ्रेंड है वो आपके क्लासमेट का ना मजाक उड़ा रहा है अब आप क्या करोगे आप साथ दोगे या कुछ और करोगे बेस्ट फ्रेंड है Shoheb, I want you to answer that. Yes, ma'am. एक और बोलते हैं. The question is कि आपका जो best friend है ना वो आपके एक classmate का ना मजाक उड़ा रहा है उसे tease कर रहा है बहुत ज़्यादा और आपके classmate को अच्छा नहीं लग रहा तो आप क्या करोगे इस situation में? Ma'am, मैं क्या करूँगा? Ma'am, मैं अपने friend को बताऊँगा कि please इसे मत करो. और वो नहीं माने तो? Okay, मुझे तो मजा आ रहा है मुझे तो करना है तो... तो मैं मगर ऐसी सिचुएशन आई तो आप उसको अपना फ्रेंड बना के रखोगे तब भी आपने उसको समझाया कि मत करो उसे कहा नहीं मैं तो करूंगा मुझे तो मजा आ रहा है देखो करना है करने करना मत कर आपने फिर से बोला कि नहीं अच्छा नहीं है देखो उसे बैड लग रहा है वो ऐसे थोड़ा ना होता है आपको कोई बोले आपको अच्छा नहीं लगेगा ना ऐसे आप उसके लिए सोचो आपने कॉन्वर्सेशन किया वो तब भी नहीं चेंज हुआ फिर क्या करोगे क्या उसके फ्रेंड रहोगे नो सो डू यू थिंक यू शुड गिव द वार्निंग टू दैट पर्सन दैट लुक इफ यू विल नॉट स्टॉप देन आई थिंक आई कांट बी योर फ्रेंड एनी मोर Yes, ma'am. You know what, people, at times it's a very tough decision when we have to say somebody that we'll have to stop the friendship here or we'll have to wind up the relation here. But then it is important to say. Kyunki hame theek hai, pillars ko strong karna hai. Hame koshish hamesha ye karna hai ki hamara bond strong rahe. But hame apne values ko bhi to dekhna hai na. Ab agar aap aise bache ke saath ho ya kisi bhi aise गलत इंसान के साथ हो तो आपका परसेप्शन भी तो सबके लिए वही है ना कि आप भी वैसे ही हो पर आप तो वैसे नहीं हो कभी कभी हमें टफ डिसीजन लेना पड़ता है एंड देयर इज नो हार्ड एंड फास्ट रूल कि हम किसी को ना नहीं बोल सकते हम डेफिनेटली बोल सकते हैं बट पहले स्टेप में नहीं पहले आप डेफिनेटली अपने फ्रेंड को समझाओ कि जो आप कह रहे हो वो ठीक नहीं है ऐसे आप किसी को हर्ट कर रहे हो ये अच्छी बात नहीं है आप डेफिनेटली पहले कन्वे करो ये मैसेज एक बार बोलो दो बार बोलो वो नहीं चेंज होता वो कहे नहीं मुझे तो ऐसा ही रहना है देन यू कैन डेफिनेटली टेक अ स्टेप बैक बट फर्स्ट गिव द वार्निंग ओके क्लियर अबाउट दिस सो रिलेशन स्ट्रॉन्ग करना भी इम्पोर्टेंट है बट नॉट एट द कॉस्ट ऑफ योर वैल्यू एंड वैल्यू सिस्टम Always remember that. Okay, let's say आपकी online class चल रही है ठीक है और आपका एक छोटा sibling है brother है या sister है वो आपसे ना बिना पूछे आपका कोई toy या game ले लेता है और उससे वो damage हो जाता है वो टूट जाता है या game खराब हो जाती है तो अब आप क्या करोगे What will you do now? ओके सानवी मैम हम उससे कहेंगे कि कोई बात नहीं हम आपको दूसरा दे देंगे ओके और अगर वो लेट से आपको झूठ बोले कि नहीं मैंने नहीं तोड़ा मैंने तो लिया ही नहीं मुझे नहीं पता कहाँ है फिर क्या करोगे मैम फिर मैं उसको कहूंगी कि झूठ नहीं बोलते जो बोलना है सच बोलते हैं ओके एंड देन स्टिल यू विल बी द सेम पर्सन दैट इट्स ओके टूट गया मैम यस ओके बट एक चीज और भी मैंने कही थी उसने आपसे बिना पूछे लिया था इसके लिए क्या करोगे मैम नथिंग नथिंग कोई बात नहीं उसने बिना पूछे लिया तो मैम यस मैम बिकॉज़ वो हमारा छोटा भाई है ओके वो डेफिनेटली हमारा छोटा भाई है
बट हमें उसे समझाना भी तो है ना कि हम किसी की भी चीज ऐसे बिना पूछे नहीं लेते। आज उसने आपके लिए, कल वो लेट से किसी और के लिए आए जिसे आप जानते ही नहीं हो। फिर तो डेफिनेटली सबसे पहले अगर वो डर रहा है कि आप डांटोगे तो आप डांटो या लड़ाई मत करो, आप यही बोलो कि कोई बात नहीं गेम और आ जाएगा, बट मुझे बुरा ये लगा कि आपने एक बार मुझसे पूछा क्यों नहीं, आप मुझसे पूछ लेते तो मैं वैसे ही दे देती। So that the person understands, it's important to take permission. हम किसी की भी चीज ऐसे ही नहीं ले सकते, ठीक है मैं ब्रदर हूं या सिस्टर हूं, understood. But still, जो मैसेज हम देते हैं वो सब पूरी जगह जाना चाहिए वैसे ना, राइट? सो इट शुड बी द थिंग, आप डेफिनेटली हम फाइट नहीं करेंगे, दैट्स अ रॉन्ग थिंग, क्योंकि टॉय तो आपसे भी टूट सकता है, तो उससे टूट गया क्या हो गया, बट द मेन कंसर्न इज केक को झूठ नहीं बोले, तो वो झूठ नहीं बोले वो कैसे होगा अगर आप उसके साथ ये दिखाओगे दैट इट्स ओके आपसे मिस्टेक से टूट गया, कोई बात नहीं अगली बार ध्यान से खेलना, बट नेक्स्ट टाइम आई वुड रियली लव इफ यू आस्क बिफोर टेकिंग इट फ्रॉम मी, बिकॉज देन आई फील यू हैव रिस्पेक्टेड मी। अगर आप ये बोलोगे तो उसे समझ आएगा कि ओके इफ आई आस्क समबडी इट मींस आई एम रिस्पेक्टिंग द इंडिविजुअलिटी ऑफ दैट पर्सन and then I am taking things, okay? So it is for you as well. यही नहीं कि छोटे भाई बहन, even अगर आपको अपने छोटे भाई बहन से कुछ लेना है तो आपको भी पूछ कर लेना चाहिए, for granted नहीं होना चाहिए कि वो मेरा भाई है या वो मेरी बहन है तो मैं ले सकती हूँ, okay? वो नहीं होना चाहिए कभी भी, you should always ask. It's not about relation, it's about the respect that you give to the other person, okay? Okay, now the last question is, let's say, यहाँ पे ना दो situations है last वाले में, एक आपकी best friend आपके बारे में कुछ bad बात बोलती है, एक बोलती है आपकी दूसरी friend को और दूसरी friend आपको आके बताती है, तो अब आप क्या करोगे? पहले ये situation consider करो कि आपकी best friend ने आपके लिए कोई bad बात बोली आपकी दूसरी friend को और दूसरी friend ने आपको आकर बताया, let's say your best friend is A and दूसरी friend is B. So your best friend A has said something bad about you to your another friend B. A friend B आपको आके बता रही है कि friend A ना आपके लिए ऐसे ऐसे बोल रही थी, तो आप क्या करोगे? Anyone? Now Disha wants to try every answer. Disha, let's wait for others. Give me a minute. Okay. Yes, Sanvi, just a second, Sanvi. Let me see if there is someone else. Okay, Sanvi, try. Ma'am, हम अपने best friend से दोस्ती तोड़ देंगे। आप दोस्ती तोड़ दोगे? आप मान लोगे कोई कुछ भी कहेगा तो? Ma'am, पहले हम अपने best friend से पूछेंगे। उसने ऐसा कहा है क्या? Okay. और let's say वो आपसे फ्रेंडशिप तोड़ना नहीं चाहती, वो बोलती नहीं नहीं मैंने तो नहीं कहा, वो झूठ बोल रही थी, फिर क्या करोगे? मैम फिर हम जो हमारी फ्रेंड बी है मैम उससे कहेंगे कि आप कोई ऐसे सबूत ढूंढ लो जिससे हमें पता चल सके कि उसने सच में कहा है या फिर नहीं कहा। अच्छा पूरा सीआईडी बनोगे? हाँ ओके ठीक है, देखते हैं। अक्षता वांट्स टू से समथिंग? यस अक्षता। मैम हम दोनों पर ही ट्रस्ट नहीं करेंगे, दोनों से कहेंगे आप ढूंढ के लाओ कि आपने ये नहीं, फ्रेंड ऐसे कहेंगे आपने नहीं कहा। ओके okay. तो साबित करो हाँ कि मैंने नहीं कहा या उसने कहा, मतलब पूरा सीआईडी वाला गेम खेलेंगे हम। ओके यू नो व्हाट, Had I been in your place, अगर मैं आपकी जगह होती और ये मैं follow भी करती हूँ, if something like this happens, I always say, या मैं उस friend B को कहती कि उसने आपको कहा है ना, तो ठीक है आप एक काम करो, आप एक ऐसा meeting time arrange करो जहाँ हम तीनों हो and मुझे आप दोनों से एक सामने बैठ कर बात करनी है। अब उससे क्या होगा ना, अगर मेरी friend B ने मुझसे झूठ बोला है तो वो कभी भी meeting नहीं करेगी, क्योंकि वो डर जाएगी कि सच सामने आएगा, राइट? और अगर फ्रेंड बी सच बोल रही है तो वो मीटिंग करेगी, इट मींस फ्रेंड ए ने बोला है। तो इस मीटिंग में आप पूछ सकते हो कि फ्रेंड ए ने ऐसा क्यों बोला, मे बी
वो कुछ और कहना चाह रही हो और फ्रेंड बी ने कुछ और समझा, क्योंकि हम अलग चीजें समझते हैं ना, मे बी ये रहा हो. सो देयर आर टू वेज ऑफ अप्रोचिंग दिस सिचुएशन. वन, द फर्स्ट एंड द मेन थिंग इज आस्क दिस पर्सन जो आपको बैकबाइट कर रहा है ना आके, उसको बोलो कि अच्छा ऐसा है ना, तो आप बात आमने सामने करा दो. तो अगर वो सच बोल रहा है या सच बोल रही है ना, तो वो डेफिनेटली बात आमने सामने कराएगी. अगर वो झूठ बोल रही है तो वो कभी नहीं कराएगी. तो फर्स्ट लेवल तो आपको उसी से पता चल गया कि वो सच था या झूठ था, राइट. नाउ लेट्स से वो सच था, तो आप अपनी फ्रेंड से आराम से तो पूछो कि क्यों ऐसा कहा, क्या हुआ, मे बी आपसे कोई गलती हुई हो जिसने उसको वैसे समझाओ. सो यूज दिस अपॉर्चुनिटी देन टू क्लैरिफाई व्हाट वाज रॉन्ग. ओके, इंस्टेड ऑफ ब्रेकिंग योर हैविंग अ फाइट और ब्रेकिंग द रिलेशन, टॉक इट आउट टू अंडरस्टैंड एंड देन टेक योर डिसीजन. ओके, और लेट्स से सिचुएशन अगर टू ये होती कि आपकी फ्रेंड को नहीं कहा, वो आपकी फ्रेंड, वो फ्रेंड बी को बोल रही थी और आपने सुन लिया बोलते हुए, तब आप कैसे हैंडल करोगे? अब तो आपने सुन लिया कि कोई कुछ कह रहा था आपके बारे में, तो अब आप कैसे हैंडल करोगे सिचुएशन को? एनीवन हु वुड लाइक टू गेस नाउ? फर्स्ट सिचुएशन तो समझ आ गया कि एक और फ्रेंड ने आके बोला तो चलो हमने क्लैरिफाई करा दिया, पर अब तो हमने खुद सुना कि किसी ने कहा है हमारे लिए कुछ, फिर हम कैसे हैंडल करें? जाके ब्लास्ट हो जाए, लड़ाई करें, कैसे बोल दिया मेरे बारे में ऐसा? हाँ ग्रेसी, यस मैम, क्या करेंगे ग्रेसी बताओ? आपने सुन लिया किसी ने आपके लिए बैड बोला है तो मैम हम उनसे आराम से जाके बात करेंगे और मैम हम कहेंगे उनसे कि आपने ऐसा क्यों बोला, हमारे में क्या कमी है बताओ, फिर मैम अगर हमारे में कुछ कमी होगी तो फिर मैम हम उसको सुधारेंगे. Wow, that's amazing thing that you have done. और इसमें आप एक लाइन और भी बोल सकते हो कि I would have loved अगर ये बात आपने सीधा मुझसे बोली होती तो, because I trust you, right? So ये one more line you can always put in there. Wow, so that was amazing people, how beautifully you all have handled these conflicting situations jo hum kabhi na kabhi face karte hi rehte hain. So with this we wind up with today's session. I'll just share the homework with you all for the day to read a little more about conflict. You have to read page 75 of your book, and there are pages 71, 72 and 76. तो पेज 75 पर तो आप रीड कर सकते हो कॉन्फ्लिक्ट के बारे में, और पेज 71, 72 और 76 पर कुछ प्रॉब्लम सिचुएशंस हैं विच यू कैन आंसर टू अंडरस्टैंड एंड हैंडल कॉन्फ्लिक्टिंग सिचुएशंस. ओके, so with this we wind up with your session. Have a wonderful day. I'll just repeat the pages again for the homework. You have to read page 75. It is about conflict resolution. And page number 71, 72 and 76 is about certain questions. 71 and 72, 76 में कुछ questions हैं जो problem situation से ही related हैं. MCQ भी है और subjective भी है. So you just answer those to understand कि how will you handle such situations. Okay? So with this, we wind up with the session. If you have anything to ask, you may raise your hand and I'll answer that. Yes, Akshata? Yes? You want to ask something? No, just... ma'am. Okay, fine. So fine, people. Gracie, you have any doubt? Your hand is raised. Okay, not there, fine. And there was somebody. Ma'am, kya ma'am, hamari sister hamare sath baith sakti hai kya? Yeah, that's okay. Okay, ma'am. Yeah, she can, beta. Okay, Aryan had written ki my brother bugs me. Okay, Aryan, if that's the case, na usse thode se din na baat mat karo. फिर उसको जब
भैया की याद आएगी तो अपने आप चेंज हो जाएगा. चलो, see you all, have a wonderful, wonderful day, enjoy your day, bye.